दोस्तों मेरे एक सब्सक्राइबर ने ऐसा सवाल पूछा जो शायद किसी ने ऐसा सोचा नहीं होगा। सवाल ये था कि ट्रेन में दो ड्राइवर होते हैं, अगर एक ड्राइवर की मृत्यु हो जाए तो दूसरा ट्रेन संभाल लेगा, परंतु दोस्तों अगर दोनों ड्राइवर की मृत्यु हो जाए तो क्या होगा? क्या यह ट्रेन कभी नहीं रुकेगी? आइए दोस्तों जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों इससे पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों जब भी ट्रेन ड्राइवर ट्रेन को चलाता है तो पैनल में एक हैंडल होता है जिसे लोको पायलट ट्रेन को कंट्रोल करता है। अगर 1 या 1.5 मिनट तक उस हैंडल में कोई मूवमेंट नहीं होगी तो ट्रेन में इमरजेंसी ब्रेक लग जाएगी और ट्रेन रुक जाएगी। दोस्तों क्या आपको ये जानकारी पहले से मालूम थी? नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा।